बावीस जानेवारी रोजी श्रीराम मंदिराची प्राणप्रतिष्ठा समारोह हो, अयोध्या येथे संपन्न होणार आहे कौडण्यपूर येथील रुक्मिणी पीठाचे पीठाधीश्वर जगतगुरू श्री राजेश्वर माऊली सरकार या सोहळ्यात सहभागी होणार असून अंबानगरीतून सकल हिंदू समाजतर्फे अंबानगरी ते अयोध्या तेरा तुझको अर्पण या अंतर्गत पाचशे किलो कुंकू प्रभू श्रीराम यांच्या चरणी अर्पण करण्यासाठी राजकमल येथे आयोजित कार्यक्रमात श्रीरामांचा जयघोषात राजेश्वर माऊली यांना कुंकू सुपूत करण्यात आला यावेळी अनेक राजकीय नेते धार्मिक सामाजिक मान्यवर उपस्थित होते हर

कृपया विनंतीकडे मंडळी आपण स्थान ग्रहण करावं केवळ फोटोग्राफर्स आणि पत्रकार बंधूंना त्यांचं कार्य करू द्यावं राम भक्तांनी थोडी व्यासपीठासोबतची जागा मोकळी करावी आपण आणि आजच्या या सोहळ्याच्या प्रसंगी

नमो ब्रह्मणे नमस्तेष्यामि हृदं वदिष्यामि सत्यं वदिष्यामि तन्मामवतु तद्वक्तारमवतु अवधु माम् अवधु वक्तारम् ॐ श्री पश्ये माक्षभर्यजद्राः श्रीरङ्गै स्तुष्टवांसस्त्वनोभिः व्यशेम देव हिदयदायु स्वस्ति न इंद्रो वृद्धश्रवाः स्वस्तिना न पूषा विश्ववेदाः स्वस्ति न स्तारक्षो अरिष्टनेमिः स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु सह नावतु सह नो भनक्तु सह वीर्यं करवावहे ॐ शान्तिः देशां देशां देहि निशाशा ममत् मर्चो हवेशानंकुजेम मह्यंग मंदाश्रस्तयाध्यक्षे पृतनाजेम मम देवा, देवा भी हवे सन्दुसैन्द्र मंदो मरीक्षमर गोपमस्त महंब बावदा कामे अस् मये देवा त्रिविनाय जं धाम मैया शिरस्थवेयि देवो देह देव्याहोतार मानशंत पूर्वेष्टा श्याम धनुरा सुवीरा दक्षिणे लक्ष्मणोय स्वमामे गुम्जा पुरदो मात जलयस्य रघुनंदनं श्री सुबंदे राजाया राजा भवती मंगल निरामन दीपम दर्श यामे रक्षां धर यामे यत्ने न यत्ने मजे हाफ़ोर परम पुत्र सामीजी ने श्री राम दरबार तो पूजन किया है आने आता हूँ श्री रामा की आरती का हुआ

ताईच स्वागत जे आहे त्याच्यानंतर आमच्या रश्मीताई नावर्जी हे सुद्धा ताईचं स्वागत करतील जय श्रीराम जय हनुमान जय एक बार जोरदार जय श्रीराम जय राम, श्री राम।, श्री राम। आदरणीय मंच, मंच रोहन शर्मा अक्षय जी आणि सगळी रामाचे भगवान रामा भक्त अमरावतीत उपस्थित आहे सगळ्यांना मनापासून जय श्रीराम महाराज जी आता असंच अंजुनरावलाही आमचे कार्यक्रम असंच झालं आणि तिथेही आणि राजेश्वर माऊलीजींना खूप नशीबवानाव आम्ही अमरावतीचे लोक कारण संतांची नगरी आहे संतांच्या विचारावर चालणारे लोक इथे अमरावतीत राहतात आणि त्याच नगरीमध्ये आमचे आमची नशिबात नाही आहे ज्या दिवशी रामाचं वनवास संपलं आणि त्या ठिकाणी जेव्हा रामाची प्रति हे स्थापना होत आहे रामाचे घरात रामाजींचे मंदिरात जेव्हा ते बसत आहे एवढे वर्ष वनवास काढल्यानंतर आमच्या नशीबात ते दिवस नाही आलं की आम्हाला तिथून निमंत्रण आला पण आमची नशीब एवढी चांगली आहे की आमचेच जिल्ह्यामध्ये राहणारे आणि आमचेच ज्यांना आम्ही त्यांचे विचारावर चालतो असे राजेश्वर माऊलीजींना तिथून निमंत्रण आहे आणि आम्ही तुमचेच चरण इथे स्पष्ट करून आमचे असंच आहे की आमचे रामाचे दर्शन होऊन जाईल म्हणून आज आम्ही ते सगळे उपस्थित झालो आहे आणि इथून ज्या सगळे अमरावतीकरांनी जे कुमकुम इथे त्या कुमकुमामध्ये मी सुद्धा कुमकुमांना ते योगदान आपला दिलं आहे पण एक गोष्टी खरं आहे आता जे वक्ता बोलत होते नब्याचा काळ आणि नाईन्टी टू च काळ हा दोन्ही काळ आमच्यासाठी अभ्यास करणारे काळ आहे सत्ता अगर संतो के विचारो पे चलने वाली हो पर हिंदू विचारो पे चलने वाली हो तो नब्बे का काल विरोधी जो है उन्होंने गोलियां चलाने के आदेश दिए और 92 के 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 में में जो जो सत्ता प्रमुख उस प्रदेश के करता थे, उनके उन्होंने कहा कि मैं उन्होंने उस वक्त किसी का भी फोन ना उठाते हुए खुद को शांति में रखकर मंदिर में पूजा करने बैठ गए और उस राज्य के जो राज्यकर्ता थे उन्होंने शाम में जब पूरा कार्यक्रम हमारे कार्य सेवकों ने अपनी भावनाओं से कर दिया शाम में आकर चुपचाप गवर्नर को अपना राजीनामा सौंप दिया कि मैं अपने विचारों के विरुद्ध नहीं जाऊंगा मेरे चेहर मेरी कुर्सी जिन विचारों के वजह से मैं यहाँ बैठा हूँ वो विचार यह कुर्सी के वजह से नहीं छोड़ूंगा जिस विचार ने मुझे ये कुर्सी पे बिठाया है तो मुझे लगता है आपको जिस मट्टी में जिस विचारधाराओं ने हिंदुस्तान की संस्कृति और जिस भगवान के विचारों में बांध के रखा है कपड़े तो बहुत आएंगे पैसे भी बहुत आएंगे अगर विचार ही चले गए तो मुझे लगता है जिंदगी में आपके पास कुछ नहीं रहेगा दौलत तो तिजोरी में रहते हैं जो सबसे बड़ी दौलत है हिंदुस्तान के लोगों की है वो हमारी संस्कृति हमारी विचारधारा हमारी हिंदू संस्कृति आगे लेके जाने की जो चीजें काका आपण जेव्हा कारसेवक म्हणून नब्बे आणि नाईन्टी टू मध्ये गेले आणि तिथे जेवढेही अमरावती म्हणून प्रचार प्रसार फक्त तेवढेच राज्यात झाला आणि त्याच लोकांना माहिती त्या पिरियड फीर, मध्ये कशा कशा लोकांसोबत काय काय घडलं कोणाला ट्रेन मध्ये कसं अरेस्ट करण्यात आलं कोणाला जेलमध्ये अयोध्या पोहोचायचे पहिलेच कस पकडण्यात आलं कोणाला किती दिवस जेलमध्ये ठेवलं पण आजकालचे काळामध्ये जोडे यंगस्टर आहे देशामध्ये आणि देशा देशाचे बाहेर सुद्धा त्यांना आहे की देशामध्ये प्रधानमंत्री एक असे व्यक्ती आहे ज्यांनी शब्द दिलं त्यांनी त्या शब्दाला जगले त्यांचे विचार आमच्या मनामध्ये आहे की त्यांनी त्या मंदिराकरिता स्वतःची जीव सुद्धा दिलेले आहे कोठारी बंद पा, बंधू पासून ते बरेचसे असे कारसेवक आहे ज्यांचे नावाचा उल्लेख तुम्हाला आणि आम्हाला सुद्धा माहीत नाही तर त्यांच्यासाठी आमच्या मनात नेहमी पाहिजे की त्यांनी जर नब्बे आणि नाईन्टी टू मध्ये हे काम केलं नसता जर आपल्या विचाराला ते जगले नसते तर आम्हाला आज राम मंदिर पाहायला तुम्हाला आणि आम्हाला भेटलं नसता आणि त्यांचा इतिहास आम्हाला माहीत पडला नसता तर मला वाटते त्या योगदानेकरिता आमचे संतांचं महाराजांचं काका गुप्ता काका सब बोलते हैं कि संतों को क्यों बुलाना कार्यक्रम क्यों लेना उनके विचार क्यों सुनना मुझे लगता है भगवान के विचार अगर हम लोगों को अपने तक रखने तो संत महाराजों के विचार हमारे बीच में होना बहुत आवश्यकता है और ऐसे मंच होना बहुत जरूरी है क्योंकि हमारी पीढ़ी ने किया नहीं होता पहले की तो हमें पता नहीं लगता अगर हम नहीं करेंगे तो हमारी आने वाली जनरेशन को हमारी संस्कृति हमारे कल्चर हमारे भगवान और हमारे विचारधारा उन्हें पता नहीं लगेगा तो ऐसे मंचों का स्वागत हर परिवार ने हर युवा ने आने वाले समय में जब लड़ाई की जरूरत पड़ेगी तो तुम लड़ाई करो ऐसे बोलने वाला कोई इस देश में ना हो मैं बाहर निकलूंगा और सबसे पहला मैं लड़ाई में जाऊंगा यह मानसिकता बनाने की बहुत जरूरत है परम पूज्य प्रभु लला राम लला चरणा बने आराध्य श्री रुक्मिणी पीठाजीश्वर जगदगृमाली सरकार यांच्या हाताने त्यांच्या पावन करी तिथे प्रभू राम लाग, रामलांच्या चरणी अर्पित होईल राम का होगा राज्य ना ना हो। सदगुरु परिवार अमरावती श्री सुदर्शन जी जैन चिंतामणि गणेश सेवा ट्रस्ट श्री किशोर भाव गोयनका श्री वेंकटेश बालाजी मंदिर श्री रतन जी रतन जी डायमा अंबा महिला बचतगढ़ बस श्री राम है यही तो सनातन की पहचान है कि हर हृदय में बसे श्री राम है गौ माता जी के आशीर्वाद से आज हम लोग रामवासी और राम भक्तों लोग यहाँ पे अमरावती शहर के सभी वासी ग्रामीण वासी ये सब आज कुमकुम -कुम जो अपने अमरावती शहर से के तरफ से सभी सकल हिंदू समाज के तरफ से जो कुमकुम कुम जा रहा है राजे, राजेश्वर माउली की सरकार के हस्ते वो हमारे अमरावती शहर के सभी ग्रामीण वासियों के सबके वो बहुत बहुत सौभाग्य सब सब सौभाग्य है मैं इसके लिए यहाँ पे सभी को शुभेच्छा देता हूँ और एक विशेष ऐसा है कि हमारे को भी है। हमारे को भी निमंत्रण आया हुआ है हमारे को भी निमंत्रण आया हुआ था पर हमारे को हमारे को भी निमंत्रण आया हुआ है पर हम लोगों को ये पूरा अमरावती शहर का संभालने का है क्योंकि उस दिन सवेरे आठ बजे से रात को दो बजे तक के हमारे पीछे भी बहुत कार्यक्रम लगे हैं जगहों के जगहों पे ग्रामीण में भी और अमरावती शहर में भी और हम लोग राम रामलला के नाम से उस दिन दीपावली मनाए जाएंगे सभी सकल हिंदू समाज मिल मैं यहाँ पर सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ महाकाली माता शक्तिपीठ के तरफ से और विशेष में हमारे सिटी न्यूज के सभी बॉस लोगों का सभी वर्कर लोगों सब का सबका मैं हार्दिक शुभेच्छा देता हूँ और इसी बात पर मैं माता के आशीर्वाद से हमारे पुलिस डिपार्टमेंट को भी हार्दिक शुभेच्छा देता हूँ बोलो महाकाली माता की जय गौ माता की जय आज मेरे को इस मंच पे एक चमत्कार हुआ है मैं कुछ बोलने वाला था माइक पे पर माँ के आशीर्वाद इतना मेरे को ऐसा मिल गया आज मंच के ऊपर राम जी का आशीर्वाद ऐसा मिला कि हमारे श्री माउली के सरकार के मुखारविंद से और उनको ये प्रेरणा जागृत हुई कि आप राम राम का बोल रहे हैं पर माता ने उनको प्रेरणा दी है गौ माता ने और माता जी ने कि आज हमारे राजेश्वर माउली जी ने भी गौ माता के लिए जो दो शब्द बोले हैं मैं भी हमारे गौ माता का नाम लेके जय जयकार करूँगा पूरे हिंदू वासियों को बोलो महाकाली माता की जय अमरावती के सकल हिंदू समाज ने संकल्प लिया कि जिस प्रकार आने वाली बावीस तारीख को बाईस जनवरी को अयोध्या में प्रभु श्री रामचंद्र अपने भव्य मंदिर में अपने घर में पुनः पाँच सौ साल के संघर्ष के बाद में जाने वाले हैं और इस उपलक्ष्य में संपूर्ण जग से विश्व से जो जो वैशिष्ट उस जिले का उस प्रांत का है वो भेंट अयोध्या तक जा रही है और इस कड़ी में अमरावती के सकल हिंदू समाज ने भी इस संकल्प से जुड़ने का निश्चय किया और फिर विचार किया गया कि अमरावती का वैशिष्ट क्या है तो अमरावती का वैशिष्ट जो पूजा सामग्री में अध्यात्म में जिसका विशेष महत्व है वो कुंकू है और यह कुकू अमरावती से संपूर्ण भारतवर्ष में निर्यात होता है और इसलिए 500 वर्ष का संघर्ष पूर्ण होने के उपलक्ष्य में 500 किलो कुकू अयोध्या तक जाना चाहिए ऐसा संकल्प अमरावती के सकल हिंदू समाज ने लिया और यह कार्यक्रम का आयोजन हुआ अमरावती से अवध तक और हमारा सौभाग्य है कि हमारे गुरुवर्य राजेश्वर माहौली जगत गुरु राजेश्वर माहौली उन्हें इस कार्यक्रम का निमित्त निमंत्रण है और उनके माध्यम से अब रामचंद्र के चरणों में यह अमरावती की है की भेंट पहुँचे ऐसा संकल्प सभी ने लिया और उस निमित्त से इस भव्य कार्यक्रम का आयोजन यहाँ हुआ है अमरावती से अवध तक अमरावती का कुकु गुरु माहौली के माध्यम से रामचंद्र जी के चरणों में हम पहुँचा रहे हैं इसका आनंद सकल हिंदू सकल राम भक्त परिवार को है और इस उपलक्ष में हम सभी यहां पर एकत्रित हुए हैं धन्यवाद जय श्री राम